हेलो गाइस, वेलकम टू चैनल। अभी हो रही है शाम और हम sadhi माता जी के मंदिर आए हैं और वहाँ पर बटुक भोजन था। छोटे बच्चों और सब लोगों को मेरी मम्मी और दादी भोजन दे रहे थे और मैंने भी भोजन लिया। भोजन बहुत बढ़िया था। अबे गाइस, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग।